लिप्स ड्राई हो गए हैं? आओ मैं बताती हूँ कि क्या करना है। पहले एक बड़ा सा शहद से भरा जार उठाओ और एक ब्रश को शहद में डुबोकर लिप्स पर रगड़ते रहो। बीच में मन किया तो शहद को चख भी सकते हैं। फिर लगाओ मॉइस्चराइज़र। फिर क्या, उठा लो अपनी फेवरेट लिपस्टिक और घुमा दो उसको दाएं से बाएं, बाएं से दाएं। फिर ऊपर से लगाओ चमचमाता हुआ लिप ग्लॉस।